أشهد أن محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الانسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اس سے پہلے کئی مرتبہ یہ عرض کیا جا چکا ہے کہ حضور پر جو پہلی وحی آئی تقریبا اجماع ہے اس پر کہ وہ یہ پانچ آیات ہیں سورہ علق کی. آپ کی عمر شریف جب 40 برس کے لگ بھگ ہوئی, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک روایت میں یہ ساری چیزیں موجود ہیں, تو خلوت گزینی محبوب ہو گئی, غور و فکر کا غلبہ ہو گیا. پھر آپ غار حرا میں جا کر کئی راتیں کئی دن قیام فرما ہوتے تھے, اور شارحین حدیث کا اس پر اجماع ہے کہ وہاں آپ کیا کرتے تھے. کان صفت و تعبد ہی فی غار حرا تفکر و اعتبار, غور و فکر سوچ بچار. اسی میں پھر ایک دن فرشتہ آیا ہے. فرشتے کا آنا اور فرشتہ کیا لے کر آیا جس پر کہ اس نے یہ کہا اقرا پڑھو, وہ ذرا بات ہے کہ جو ذرا پیچیدہ ہے سمجھنے کی ہے, وہ عرض کروں گا آپ سے. روایت یہ ہے کہ فرشتے نے کہا اقرا, تو حضور نے فرمایا ما انا بقاری. فرشتے نے اپنے ساتھ بھیچا لگا کر سینے کے ساتھ پھر چھوڑ دیا, کہا کہو اقرا. حضور نے پھر کہا میں ما انا بقاری. تیسری مرتبہ پھر کیا, 3 مرتبہ کرنے کے بعد پھر یہ اقرا باسم ربک الذی خلق. تو اس میں میرے نزدیک وہ روایت صحیح ہے کہ یہ جو پہلی وحی آئی ہے یہ ما بین النوم والیقظہ, جبکہ آپ نیم بیداری اور نیم خوابیدگی کی کیفیت میں تھے, اور فرشتہ اس وقت ایک تختی پر لکھی ہوئی یہ آیات لے کر آیا تھا. ورنہ ظاہر بات ہے کہ آدمی پڑھا ہوا نہ ہو تب بھی اسی کی اپنی زبان میں کہا جا رہا ہو کہ یوں کہو, تو وہ تو کہنا مشکل نہیں تھا. 40 برس کی عمر تھی آپ کی, کوئی آپ بچے تو نہیں تھے. کوئی شے تھی کہ جس کو پڑھنا تھا, وہ جو پڑھنا ہے تو وہ اصل میں یہ اس عالم میں کہ جس کو آپ کہیں گے ما بین النوم والیقظہ, بیداری اور خواب کے بین بین کی کوئی کیفیت تھی جس میں کہ فرشتہ آیا ہے اور اپنی اصل ملکی شکل میں آیا ہے. اس لیے کہ پھر اس نے جب وہ بھی کوئی چیز لکھی ہوئی لایا ہے, روایتوں میں آتا ہے سونے کی تختی تھی جس پر یہ آیات لکھی ہوئی تھی, تو اس پر آپ نے کہا ماں نہ بقاری, میں تو پڑھا ہوا نہیں ہوں. اب بات اس کے ساتھ مطابقت رکھتی ہوئی ہے, لیکن پھر جو سینے کے ساتھ بھیچا ہے 3 مرتبہ, تو اس سے گویا کہ آپ کے اندر وہ استعداد پیدا ہو گئی, پھر آپ نے اس کو پڑھا. اور یہ میں یاد دلاتا ہوں کہ میں نے جب کہا تھا کہ جب دوسری وحی فطرت کے بعد آئی ہے سورہ مدثر کی, تو حضور نے جب دیکھا تھا کہ اب یہ افق اعلیٰ پر یا افق مبین پر حضرت جبرائیل نظر آئے, کیسے پہچان لیا, وہی فرشتہ جو غار حرا میں آیا تھا. تو وہاں بھی وہ اپنی اصل ملکی شکل میں تھے, لیکن وہاں جو رویت حضور کو حاصل ہوئی تھی وہ پوری بیداری کی حالت کی نہیں تھی, ما بین النوم والیقظہ, یعنی کچھ نیم خوابی اور نیم بیداری کی کیفیت تھی, لیکن دیکھ لیا تھا حضرت جبرائیل کو ان کی اصل ملکی شکل میں اس وقت. لہذا پھر جب وہ پہاڑ سے اترتے ہوئے یا محمد کی صدا آئی, اور پھر آپ نے 2 مرتبہ تو ادھر ادھر دیکھا کوئی نظر نہیں آیا, تو آپ کو کچھ خوف سا بھی طاری ہوا, پھر اچانک نگاہ اٹھی تو دیکھا کہ وہی فرشتہ کہ وہی کہ جو غار حرا میں آیا تھا اس طرح ہے کہ آسمان زمین کے مابین افق پر, اور اس طرح سے کہ پورا افق بھر گیا. تو یہ ہے اس کا پس منظر. اقرا باسم ربک الذی خلق, پڑھو اپنے اس رب کے نام سے جس نے پیدا کیا. خلق الانسان من علق, انسان کو پیدا کیا اس نے اس جوں کی طرح کی چیز سے کہ جو رحم مادر میں چمٹ گئی تھی. اقرا و ربک الاکرم, پڑھو اور تمہارا رب بہت کریم ہے, بہت کریم ہے, بہت مہربان ہے. الذی علم بالقلم, جس نے کہ تعلیم دی ہے قلم کے ساتھ. عام انسانی تعلیم قلم کے ذریعے سے ہے, حضور کے لیے قلم کے درجے میں فرشتہ ہے, فرشتے کے ذریعے سے حضور کو سکھایا گیا ہے. علم الانسان ما لم یعلم, اور انسان کو سکھایا ہے جو کچھ کہ وہ نہیں جانتا تھا. اس وحی سے جیسا کہ میں نے بارہا عرض کیا ہے, اب 25 26 دن ہے آج, کہ اس سے آپ کی نبوت کا ظہور ہو گیا.
नबी तो पैदाइशी तौर पर नबी होता है लेकिन उसका जहूर हुआ है इस वही के साथ। अलबत्ता इसमें कोई तबलीग का हुक्म नहीं है, वो तो फिर जब वो वही आई है, जब कोई फरिश्ते को देखा है उफक आला पर, उफक मबीन पर, उसके बाद जब घर गए हैं और फिर आप कंबल ओढ़कर लेट गए हैं, दहशत की कैफियत तारी थी, फिर वो सूरह मुद्दसर की आयात नाजिल हुई, या युहल मुद्दसर कुम फांजिर वरम वकफ़र, वहां से फिर आपकी रिसालत का आगाज हुआ कि ए लिहाफ में लिपट कर लेटने वाले अब खड़े हो जाओ, इंतजार करो, खबरदार करो लोगों को और अपने रब की किबरियाई का ऐलान करो और उसकी किबरियाई के निफाज की जिद्दोजहद करो। ये हम पढ़ चुके हैं कल सूरह मुद्दसर। इसके बाद मैंने अर्ज किया था सूरह मुद्दसर ही में सात आयतों में हुजूर से खिताब के बाद फिर तीन आयतें थी, फैजा नुकिरा फिन नाकूर फज़ालिका यौमइज़िन यौमुन असीर अलल काफिरीन गैरु यसीर। यहां फिर देखिए, यहां अब तीन आयतें आ रही हैं, ये आखिरत का फलसफा बयान कर रही है। कल्ला इन्नल इंसान लयतगा, कोई नहीं, इंसान तुगयानी पर, सरकशी पर, ज्यादती पर, जुल्म पर, तादी पर आमादा हो ही जाता है। क्यों हो जाता है? वही हसास और जहीन आदमी जो बैठा गौर कर रहा है कि ये क्या हो रहा है माशरे में, क्यों जुल्म हो रहा है, क्यों तादी हो रही है, क्यों गलत रवि लोगों ने इख्तियार की है, हो जाता है इंसान। क्यों हो जाता है? अर्राह उस्तग्ना, वो अपने आप को देखता है कि इस पर पकड़ कोई नहीं, अंगारा जबान पर रखूंगा तो जल जाएगी, झूठ बोलूंगा कुछ भी नहीं होगा, अगर मैं कहीं जहर खाऊंगा बढ़ जाऊंगा, हराम का माल खाऊंगा कुछ नहीं होगा। कि ये दुनिया जो है ये फिजिकल लॉस पर चल रही है, यहां मॉरल लॉस जो है ऑपरेटिव नहीं है। अखलाकी कवानीन है तो सही, मौजूद इंसान के नफ्स में है ये अच्छाई ये बुराई, लेकिन दुनिया जो चल रही है उसमें उन अखलाकी कवानीन का कोई दखल नहीं है, वो सिर्फ फिजिकल लॉस पर चल रही है। आग जला देगी और झूठ से कुछ भी नहीं होगा, छाला भी नहीं होगा, और आपने अगर कहीं पर संखिया खा लिया तो मर जाएंगे, और आप हराम खोरी जितनी चाहे करते जाए कुछ नहीं होगा। ये जो है कि मॉरल लॉ इज नॉट ऑपरेटिव जबकि फिजिकल लॉ ऑपरेटिव है, इस वजह से इंसान जो है सरकशी पर, तादी पर आमादा हो ही जाता है। अब इसका इलाज क्या है? इन्ना इला रब्बिका रुजा, ये अकीदा कि तुम्हें अपने रब की तरफ लौट कर जाना है, हिसाब किताब होगा, जवाबदेही होगी, ये यकीन अगर दिल में बैठ जाए तो सेल्फ सेंसर हो जाएगा उसके अपने अंदर, कोई काम ऐसा ना करूं जिसकी जवाबदेही ना कर सकूं, जाना है। गोया कि हल जो है इस पूरे मामले का, किसी माशरे में अखलाकी जवाल आ चुका हो तो सिर्फ एक है, और वह है आखिरत का यकीन अगर होगा कि हर चीज की जवाबदेही होगी, हिसाब किताब होगा, जिसने कोई जर्रे के हम बदल नेकी कमाई होगी वो उसको मौजूद पाएगा, और जर्रे के हम बदल बदी कमाई होगी, वमन यामल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यामल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रन यरा। जब तक ये नहीं होगा, वाकया ये है कि इंसान जो है जुल्म तादी जहां कहीं भी हाथ पड़ सकता है कोई ना कोई गलत हरकत करेगा। अब इसके बाद तीसरा हिस्सा वहां था वलीद बिन मुगीरा से मुताल्लिक, और यहां तीसरा हिस्सा जो है वो मुताल्लिक है अबू जहल के। अरायत अल्लज़ी यन्हा, क्या तुमने देखा उस शख्स को कि जो रोकता है, अब्दन इज़ा सल्ला, हमारे एक बंदे को जबकि वो नमाज पढ़ता है। ये कुछ जुल्म और ज्यादती हुई है दो मुख्तलिफ मराहिल पर, दो वाकयात तो हमें ऐसे मिलते हैं कि हुजूर को नमाज से रोका गया और आपको ईजा पहुंचाई गई और कोई गैर मामूली वाकया नहीं हुआ। एक मरतबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में थे तो बैठे हुए थे दूर पे कुछ वो जो अबू जहल और उसके साथी, उन्होंने कहा कि कोई है जरा जो फला जगह पर ऊंट दिबा हुआ उसकी ओझड़ी पड़ी हुई है, वो ओझड़ी लाके मोहम्मद की गर्दन पर रख दो जब इस सजदे में जाए। तो हुजूर सजदे में गए तो वो ओझड़ी लाके ऊंट की ओझड़ी भरी हुई वो लाके रख दी, तो आप सर नहीं उठा पा रहे थे। फिर हजरत फातिमा को मालूम हुआ है, पूछ वो आई है दौड़ती हुई, फिर उन्होंने वहां से उसको हटाया है। और तो उस वक्त एक ज्यादती की गई, उस वक्त कोई गैर मामूली वाकया नहीं हुआ, यानी कहीं अल्लाह ताला ने पकड़ा नहीं उसे। एक मौके पर यह है कि हुजूर नमाज पढ़ रहे थे तो वो आया, उसने आपकी गर्दन के अंदर चादर डालकर उसका एक फंदा सा बना के खींचा कि आपकी आंखें उबल पड़ी। लेकिन तीसरा वाक्य आता है कि एक मौके पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे तो इसने डांटा और कहा कि मोहम्मद मैंने तुम्हें मना किया, मत नमाज यहां पढ़ा किया करो, और वो फिर आगे बढ़ा को इकदाम करने के लिए, फिर पीछे हट गया। लोगों ने कहा क्या हुआ? तो कहा कि मुझे अपने और मोहम्मद के दरमियान एक खाई नजर आई जिसमें कोई परों वाली मखलूक थी और वो मेरी तिक्का बोटी करने को तैयार थी, उससे खौफ खाकर वो पीछे हट गया। तो मुझे जहां तक महसूस होता है वो ये है कि जब तक तो हुजूर को अबू तालिब की प्रोटेक्शन हासिल थी उस वक्त तक का मामला, तो पहले दो वाकयात हैं,
लेकिन फिर जब आप आए हैं और ताइफ से वापस आए हैं और अल्लाह ताला की तरफ से खुसूसी प्रोटेक्शन आपको मिली है, उसके बाद का वाकया वो है कि जिसका कि यहां तस्करा हो रहा है। अरायतल्लज़ी यनहा, क्या तुमने देखा उस शख्स को जो रोकता है अब्दन हमारे एक बंदे को, इज़ा सल्ला, जबकि वो नमाज पढ़ता है। अरायता इमकान अलल हुदा, क्या तुमने गौर किया अगर वो शख्स होता हिदायत पर, यही अबू जहल हिदायत के रास्ते पर कारबंद होता। और हमारा भी तकवा, ये हिम्मत वाला आदमी है, जुरत वाला आदमी है, बखील नहीं था। उसने यही कहा था कि बनी हाशिम ने अगर लोगों को, गरीबों को खाने खिलाए, हमने उनसे बढ़कर खिलाए, अभी तक तो हम कंधे से कंधा मिलाकर आ रहे। वो बखील नहीं था, फिर जरी था, बहादुर था, मैदान जंग में गया है, लीड किया है लश्कर को अपने, और जब गर्दन काटने लगे थे तो कहता था नीचे से काटना ताकि नेजे के ऊपर चढ़ाओगे तो मालूम हो कि ऊंची गर्दन है, किसी सरदार की गर्दन है। तो ये चीजें उसके अंदर थी, मर्द मैदान था। लेकिन यह है कि वो जो सद्दका बिल हुस्ना वाले मामले पे आके मार खा गए। लेकिन यह कि अगर यही शख्स ईमान ले आया होता, हिदायत पर होता, तकवा की तालीम देता, तो आप समझिए फिर क्या होता, गोया कि एक और उमर फारूक मिल गया होता इस उम्मत को। बिल्कुल इनकी शख्सियतों के अंदर बड़ा पैरेलल अंदाज है। हजरत उमर भी लड़ने भिड़ने वाले आदमी, कुश्तियां करने वाले आदमी, इधर से जा रहे हैं उसको धक्का दे रहे हैं, इस मिजाज के आदमी थे। लेकिन यह कि बहरहाल उनमें वो चीज मौजूद थी कि बुखल नहीं और बुजदिली नहीं, इन दो चीजों के बाद जो है फिर यह कि तस्दीक बिल हुस्ना के लिए अल्लाह ताला ने एक रास्ता खोल दिया उनके लिए, तो उनके वो उमर फारूक बन गए। इसलिए तो दुआ की थी मोहम्मद रसूलुल्लाह ने। अरायता इन कज़्ज़बा व तवल्ला, क्या तुमने सोचा कि इसने जो झुटलाया है, मुंह मोड़ लिया है, अलम यालम बे अन्ना अल्लाह यरा, क्या ये जानता नहीं कि अल्लाह देख रहा है। कल्ला लैल लम यंतहे, हरगिज नहीं, अगर ये बाज ना आया, ला नस्वान बिन नासिया, हम घसीटेंगे उसकी चोटी के बाल पकड़कर, नासियत इन काज़िबत इन खातिया, ये पेशानी के जो खताकार है, झूठी है। फल यद हो ना दिया हूं, तो बुला ले वो अपनी अपनी पार्टी के लोगों को, बुला ले अपनी मजलिस के लोगों को, हम नशीनों को, सनद उस जबानिया, हम बुला लेंगे जहन्नम के फरिश्तों को। कल्ला ला तो ते हो वस्जिद वक्त करीब, ए नबी आप उसकी बात न मानिए, आप सजदा कीजिए और अल्लाह से करीब हो जाइए। Amen.